हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू प्रोटेक्ट बजट। और आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ फिंगर्स मूनलाइट व्हाइट कीबोर्ड। और फ्रेंड्स ये वन ऑफ द बेस्ट एंड बजट कीबोर्ड है, काफी अच्छा कीबोर्ड है। इससे सस्ता बैकलाइट कीबोर्ड मार्केट में आपको अवेलेबल मिलेगा ही नहीं फ्रेंड्स। और अगर मिलेगा भी तो उसके नंबर्स के अंदर आपको कोई एलईडी बैकलाइट नहीं देखने को मिलेगा। बटन के अंदर से, जैसे नंबर के अंदर से आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, ऐसा लाइट आपको नहीं मिलेगा। उसमें आपको RGB तो मिलेगा, लेकिन आप उसे रात को यूज नहीं कर सकते, अंधेरे में यूज नहीं कर सकते। और उसमें जो लाइट दिया हुआ रहता है वो साइड से निकल जाता है, बटन्स के अंदर नहीं चलता। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये कीबोर्ड पसंद आता है तो इसका अमेजॉन लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन से परचेज कर सकते हो। एंड फ्रेंड्स, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा अनबॉक्सिंग। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो अमेजॉन का पैकिंग है ये, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। अब इसको खोल के देखते हैं कि कैसा पैकेजिंग मिला है अमेजॉन की तरफ से मुझे। सो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। इसके ऊपर एक ब्राउन कलर का मुझे बॉक्स मिला और ये है इसका बिल। और मैं आपको इसका प्राइस बता दूं, इसका प्राइस है 800 रुपीज़ इन अमेज़ॉन। और ये है इसका ब्राउन कलर का पैकेजिंग, आप देख ही सकते हो। प्रोटेक्शन के लिए ब्राउन कलर का कवर दे रखा है ऊपर। अब ब्राउन कलर के नीचे क्या है देखते हैं। बड़े सावधानी से काट रहा हूँ कि कहीं मेरा जो कीबोर्ड है वो स्क्रैच ना हो जाए। पता नहीं किसी बॉक्स के अंदर भी कीबोर्ड आएगा कि किसी कवर के अंदर आएगा, कुछ मुझे पता नहीं है, क्योंकि वन ऑफ द बेस्ट बजट कीबोर्ड है ये। तो मैं पूरा कॉन्फिडेंट नहीं हूँ कि इसका पैकेजिंग कैसे होगा, इसलिए बड़े ही सावधानी से मैं इसे काट रहा हूँ। ओहो, बॉक्स के अंदर आपको इसका एक कवर भी मिलता है। मुझे तो लग रहा था कि शायद किसी प्लास्टिक के अंदर, किसी पॉलीथीन के अंदर डाल के ना दे दे मुझे। चलो अच्छा है, इसका कोई एक पैकेज सही लग रहा है। इसके साइड में आपको थोड़ा इसका डिटेलिंग दे रखा है। ऊपर बड़ा बड़ा फिंगर्स का ब्रांडिंग दे रखा है और साइड में थोड़ा डिटेलिंग दे रखा है पीछे के साइड। खैर, अब इसे खोल के देखते हैं अंदर क्या है। छोटा सा पेपर वर्क भी आपको इसमें देखने को मिल रहा है, आप देख ही सकते हो। और अभी निकालते हैं हमारे कीबोर्ड को। ये देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा सही कीबोर्ड है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट सा कीबोर्ड है। जैसे कि मैंने आपको PC बिल्ड का अपना वीडियो दिखाया था कि मेरे टेबल पे ज़्यादा जगह नहीं है कि मैं बड़ा कीबोर्ड ले सकूं। और इस कीबोर्ड का साइज़ बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट है, बहुत ज़्यादा छोटा है। इसके साइड में आप ब्लेजल देख रहे हो, वो काफ़ी कम है फ्रेंड्स, इसीलिए मैंने इस कीबोर्ड को ऑर्डर किया। अगर आपके टेबल में जगह कम हो और आपको थोड़ा मतलब एक क्लासिक सा कीबोर्ड चाहिए तो आप इसे परचेज कर सकते हो। काफ़ी कमाल का कीबोर्ड। और इसका वायरिंग आप देख सकते हो, वायरिंग भी ठीक ठाक ही है, मतलब सही सा है। और इसके USB के ऊपर आपको फिंगर्स का ब्रांडिंग देखने को मिल रहा है। और अगर इसके वायरिंग के बारे में बात करें तो इसका वायरिंग ठीक है फ्रेंड्स। अगर आपको इस लॉजिटेक के साथ कंपैरिजन करोगे तो बहुत पीछे रह जाता है ये, लेकिन फिर भी सही है फ्रेंड्स। अब 800 रुपीज़ में आपको इससे बेटर क्या मिलेगा। और इसकी कीज और इसकी खास बात यह है कि बहुत ज़्यादा साइलेंट की है इसका, मतलब बाकी दूसरे कीबोर्ड की तरह उतना आवाज़ नहीं करता। काफ़ी ज़्यादा साइलेंट की है और लुक में बहुत अच्छा है फ्रेंड्स। किसी भी एंगल से 800 का नहीं लग रहा है देख के। सही है फ्रेंड्स, मतलब कि मैं बोल नहीं सकता कि एकदम बर्बाद प्रोडक्ट मिला मुझे, मतलब सही लग रहा है मुझे देख के। मुझे किसी एंगल से मतलब मैं निराश नहीं हूँ इस प्रोडक्ट को ख़रीद के, मैं सेटिस्फाइड हूँ फ्रेंड्स। और अभी आप देख सकते हो कि रात को कैसा लुक देता है। रात को भी कमाल का लुक देता है। हालांकि आपको इसमें RGB देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन मूनलाइट भी एक स्टैंडर्ड लुक है और रात को यूज़ करने के लिए वन ऑफ द बेस्ट प्रोडक्ट लगा मुझे ये। सो थैंक यू फ्रेंड्स। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करें। एंड फ्रेंड्स, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। और अगर शेयर करने लायक हो तो शेयर भी कर देना फ्रेंड्स। थैंक यू।